हे गाइस, हेलो रन, एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत है बाइकर्स डीवीजी में। आज हम लोगों के पास आई है टीवीएस की अपाचे और ये अपाचे की चाबी है। देख सकते हैं गाड़ी अभी बंद है, बट हम लोगों ने इसमें लगाया ये रिमोट लॉक सिस्टम, जिसे देख सकते हैं एक बार लॉक करने पे ये गाड़ी अनलॉक हो गई है। ये लॉक का बटन हम लोगों ने दबा दिया, गाड़ी लॉक हो चुकी है। अब लॉक होने के बाद अगर इस गाड़ी में ओरिजिनल चाबी भी हम लोग लगाते हैं तो ये गाड़ी वापस से आवाज़ करने लगी। देख सकते हैं, इसको बंद करने के लिए अनलॉक करना पड़ेगा। साथ ही साथ ये ओरिजिनल चाबी हटा दिया हम लोगों ने और इस गाड़ी को अब स्टार्ट करके दिखाता हूँ। ये देख सकते हैं गाड़ी स्टार्ट हो चुकी है, यहाँ पे लाइट्स वगैरह ऑन हो चुका है विदाउट कीलेस। ये चाबी हमारे पास है, बट ये गाड़ी स्टार्ट है। तो इस टाइप के एसेसरीज हो या मॉडिफिकेशन हो, आप लोगों को कहाँ आना है? सिर्फ और सिर्फ बाइकर्स दर्पण।